गाइस तो यहाँ पर देखो सिंगी मास मिल गया हमको पहले। हे गाइस कैसे आप लोग? एंड मैं तो बड़े हूँ जो फर्स्ट क्लास। आई होप आप लोग भी अच्छे होंगे। सो एनीवे तो गाइस वेलकम बैक टू माय अनदर ब्लॉग। तो आज की इस न्यू ब्लॉग पे सबको फिर से स्वागत करती है इसी। एंड वीडियो का थंबनेल देख के तो पता चल गया कि आज का वीडियो क्या होने वाला है। सो आज हम फिर से फिशिंग करने के लिए जा रहे हैं, वो भी नेट से। सो मैं और मेरी माँ और मेरे भाई हम तीनों मिलकर आज फिशिंग करने वाले हैं। सो देखो जी गाइस आज का वीडियो कैसा होता है, और अच्छा लगा तो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब करना मत भूल लीजिए आप लोग। और वीडियो को अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर देना। सो चलती जी अभी लोकेशन पे और दिखाते जी आप लोगों को आज का वीडियो कैसे होता है। इंजॉय द वीडियो गाइस फाइनली लोकेशन पे पहुंच के इसी लोकेशन पे हम फिशिंग करेंगे। एंड वो वाला नदी बड़ा है एंड ये वाला छोटा है एंड ये वाला नदी नहीं बहता है। सो यहाँ पर हम फिशिंग करेंगे, इस साइड पे उस साइड पे आगे भी करेंगे, आगे मिलता है फिश। एंड मेरी माँ पहले से देखो वो फांसी जाल उधर पानी में दे रहा है। एंड देन उसके बाद हम साथ में मिलके फिशिंग करेंगे। एंड ये राजी गाइस रुको, ये नेट, इसी नेट से हम फिशिंग करेंगे। एंड फिश रखने के लिए हमने ये भी लेके आया है, तो यहाँ पर रखेंगे एंड उस साइड पे जाके हम फिशिंग करेंगे अभी। एंड गाइस इस वाले पानी में और 2 3 4 5 साल पहले इतना बड़ा बड़ा फिश मिलता है कि क्या बोलूँ, ये बहुत बड़ा बड़ा फिश मिलता है इस पानी में। एंड अभी थोड़ा कम हो गया है, थोड़ा कम मतलब बहुत कम हो गया है, अभी ज़्यादा फिश नहीं मिलता है भी, छोटा छोटा पीस मिलता है। एंड देखते हैं कि आज कितना मिलता है हम लोगों को। बड़ा पीस तो नहीं मिलेगा, चाहे छोटा पीस मिलने से भी होगा आज। गाइस बड़ा फिश मिल गया हमको अभी। एंड गाइस अभी हमने पहला काम है, अभी देखते हैं कि इसमें कितना फिश मिलता है जी अभी। गाइस तो यहाँ पर देखो सिंगी मास मिल गया हमको पहले, तो ये गया इधर, तो यार सिंगी मास। एंड यहाँ पर क्रेब मिला है हमको। एंड अभी देखते जी यहाँ पर कितना मिलता है। ये इसका नाम क्या है? ओह आजा आजा, ये पकड़ में नहीं आता है, बहुत पिछला है वाला माछ। अरे गाइस इसी लोकेशन पे हमारे गांव वाले भी आके फिशिंग करते हैं। फिलहाल जो फिश है ना गाइस वो इसके अंदर रहता है, ये देख रहे हैं ना, ये इसके अंदर चिपक के रह जाते हैं। इसका लोकल हम बोले तो इसको क्रिस्पलाना बोलते हैं। एंड इसका ओरिजिनल नाम कौन सा है मुझे पता नहीं, बोटानी स्टूडेंट लोग को पता होगा इसका नाम, तो कमेंट करके बताओ जी इसका नाम क्या है। सो इसी के अंदर रहता है फिश। गाइस यहाँ पर कोराई माछ अपने आप उड़ के आ गया इधर हमारे हाथ में। ए राजी Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight, 'cause there will be a time. Oh, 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 oh.
ऑलराइट गाइस, फिशिंग कंप्लीट हो चुका है एंड मैं भी बहुत थक गया हूँ एंड मैं यहाँ पर आ गया नहाने के लिए इस नदी पे। तो इस पानी का नाम है खुजिया। तो इस पानी में अभी नहाएंगे और आप लोगों को दिखाते हैं हम लोगों को कितना पीस मिला है। पहले नहा लेते हैं, बहुत गर्मी लगा एंड बहुत थक चुका एंड ये पानी मुझे बुला रहा है। सो इस पानी में थोड़ा सा नहा लेते एंड देखते कि कितना गहरा है पानी। सो ओ गाइस, तो हम अरे बहुत गहरा है तो मार डालेगा मुझे। सो ये पानी बहुत गहरा है, मुझे लगा ज़्यादा नहीं है। सो यह तो बहुत गहरा है। तो गाइस, तो आप लोगों को मैं दिखाने वाला हूँ कि हम लोगों को फिशिंग करके कितना फिश मिला। तो देखो यहाँ पर मैं सब ये इधर लिख रहा हूँ। तो ये राज गाय और भी है। तो गाइस, ये राजा ये हम लोगों को ये इतना ही फिश मिला है आज। तो यही हम लोगों का रात का खाना होगा जी। एंड ये इसका नाम क्या है? इसका नाम ये बड़ा वाला फिश है एंड ये भी मिला है एंड ये भी मिला है। सो यही जी, बस इतना ही फिश मिला है हम लोगों को। एंड गाइस, आप लोगों को आज का वीडियो कैसे लगा? अच्छा लगा तो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। हाँ, ये वाला वीडियो बस ऐसे ही बनाया मैंने। सो वीडियो मतलब नहीं बनाया मैं, काफ़ी दिनों से थोड़ा लेट हो गया था, इसलिए सोचा कि इसको वीडियो बना देता हूँ। सो अच्छा लगा तो लाइक कर दो ये वाला वीडियो। एंड मेरा वेकेशन ऐसे चल रहा है, मतलब बोरिंग चल रहा है, तो कोई फिर जाना नहीं हुआ मेरा, तो इसलिए ट्रेवल ब्लॉग ज़्यादा नहीं आ रहा है जैसे इसी घर में, तो इसलिए थोड़ा मोड़ा इस तरह का वीडियो बना रहा हूँ। और जी, तो मेरे चैनल पे जो नए हैं वो लोग इस चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दो भाई। इतना ही, फिर से मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग पे। एंड पहले तो अभी मैं यहाँ पर मज़ा ले रहा हूँ इस पानी में नहा के। सो थोड़ा भी आराम मिल गया, मन को शांति मिल गया इतना गर्म था। तो फिर से मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग पे। बाय बाय आज के लिए।